प्रदेश के बहुत ही बड़े कद्दावर नेता रहे, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे। पूज्य स्वर्गीय श्री प्रकाश जायसवाल जी के आकस्मिक दुखन से हम सब बहुत ही दुखी हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने स्वयं पत्र लिख करके दुख प्रकट किया है और प्रधानमंत्री जी ने पूज्य श्री प्रकाश जायसवाल जी के परिवार की चिंता की है कि इस दुख की घड़ी में पूरे परिवार के साथ आदरणीय प्रधानमंत्री जी की शोक संवेदनाएं हैं और हम सब पूज्य श्री प्रकाश जायसवाल जी के परिवार को अपने परिवार की भांति जो भी समस्याएं आएंगी इनके साथ हम लोग हमेशा खड़े रहेंगे। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें अपने शीश चरणों में स्थान दें और परिवार को इस असहनीय पीड़ा को सहने की ताकत। आज केंद्रीय गृह मंत्री है शिवराज पाटिल हम पूज्य शिवराज पाटिल जी के आकस्मिक निधन पर शोक संवेदना व्यक्त करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें अपने शीश चरणों में स्थान दें और परिवार को असहनीय पीड़ा सहने की ताकत। पूर्व गृह मंत्री स्वर्गीय पाटिल साहब ने देश को, महाराष्ट्र को बड़ी सेवाएं दी हैं और उनकी बेटी आज दुखी है। हम इस दुखी घड़ी में पूरे परिवार के साथ खड़े हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें अपने शीश चरणों में स्थान दें। अन्ना हजारे दोबारा से आंदोलन के लिए बात कही है। 30 जनवरी से वो आमरण अनशन पर बैठने वाले हैं। अभी मैं पता करके आपको पूरी बात बताऊंगा। एसआईआर को लेकर जो डेट एक्सटेंड हुई है ये भारत निर्वाचन आयोग ने शुचिता पारदर्शितापूर्ण मतदाता सूची बनाने के लिए जो घोषणा की है, हम सब कार्यकर्ता उसका स्वागत करते हैं और अपने सभी कार्यकर्ताओं से अनुरोध करते हैं कि सभी लोग गणना प्रपत्र बाहर समय सीमा के अंदर जमा करें। एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।